ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الامين المتين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا مولانا محمد بارك وسلم وصلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم نگاہ ولی نے یہ تاثیر دیکھی نگاہ ولی نے یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی ولی اللہ بے شک مظہر شان الہی ہے ولی اللہ بے شک مظہر شان الہی ہے جو کے منہ سے نکلے عین وہ فرمان الہی ہے رہے پابند احکام شریعت ابتدا ہی سے رہے پابند احکام شریعت ابتدا ہی سے نہ چھوٹا شیر خاری میں بھی روزہ غوث اعظم کا غوث اعظم امام التقا والنقا غوث اعظم امام التقا والنقا جلوہ شان قدرت پیلا کو سلام واہ واہ کیا مرتبہ اے غوث بالا تیرا واہ کیا مرتبہ اے غوث بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلی تیرا محترم حضرات جیسا کہ ہم تمامی حضرات بخوبی اس بات کو جان رہے ہیں کیا آج کا یہ جشن عید میلاد النبی پیرانی پیر کانفرنس علی جناب عبد الخالق صاحب پھول محمد صاحب اور خطے چکے باشندگان سارے لوگ مل کر یہ جلسہ منعقد کیے اور ہم تمام حضرات پیارے پیر کانفرنس میں شرکت فرما ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میرا آپ کا جمع قبول عطا فرمائی اور کل قیامت کے دن حضور غوث پاک کے جھنڈے کا سایہ نصیب عطا فرمائی آمین یہ کانفرنس کا آغاز تلاوت قرآن سے ہوا اس کے بعد حضرت علامہ مولانا شمس غزال نوری صاحب سے بہترین انداز میں آواز میں لہو لیجے میں اپنا نبی سماعت فرمائی ان کے بعد حضرت علامہ مولانا معروف صاحب چاند الفتح جو حضرت یوسف شاہ رحمت اللہ علیہ کے پوتے ہیں ہمارے درمیان پہلی بار ان کی خطابت ہوئی ہم لوگ پہلی بار ان سے ملاقات کیے بڑے اچھوتے انداز میں اور بڑے سنجیدگی مزاج میں ان کے تقریر کو ہم اور آپ سماعت فرمائے میرے بعد بھی آپ کو ایک تقریر ایک نعت نبی سماعت کرنی ہے حالانکہ عام طور پر آپ لوگ مجھ سے ہمیشہ سنتے رہتے ہیں مگر باہر سے آنے والے شعراء اسلام حضرت علامہ مولانا مظہر امام حسین صاحب شاید کے وہ بھی آنے والے ہیں تو انہی کے انتظار میں میں آپ کے سامنے حاضر آیا چند منٹ چند لمحہ آپ کے گوشوش آپ کے لب کشائی کر کے آپ کے سامنے سے میں رخصت ہو جاؤں آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ ایک بار بعد اپنا درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم و صلاتم و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم محترم حضرات ہم اور آپ
हुजूर गौसे पाक के नाम से ग्यारहवीं शरीफ में नियाज़ो ज़ियादत दिलाते हैं, कौन खानी कराते हैं, कौन की तिलावत करते हैं, पीर पीर कॉन्फ्रेंस मुनक्किद। मगर हमें और आप ये बात मालूम होनी चाहिए कि उनका जो मुबारक नाम जो उनके वालिदैन से मिला उनका मुबारक नाम है सैयद अब्दुल कादिर रज़ी अल्लाह तआला। उनका जो असल में नाम है उनका नाम है सैयद अब्दुल कादिर रज़ी अल्लाह तआला। लक़ब जो लोगों ने दिया लक़ब है मुहनुद्दीन गौसे आज़म महबूब सुभानी पीराने पीर दस्तगीर मकामे वलादत ईरान एक शहर जिलान में पैदा हुए। तारीखे वलादत यकुम रमजान मुबारक 470 हिजरी को अब इस दुनिया में तशरीफ लाए। तारीखे हिसाल 11 रबीउल आखिर जो आज की तारीख है इसी तारीख के हवाले से 11 रबीउल आखिर 571 हिजरी में आप इस दारे से कुछ किए। आपकी जो दुनिया में जाहिरी जिंदगी रही वो 91 साल की रही। अब इस दुनिया में जाहिरी जिंदगी 91 साल गुजारे और हम में से बहुत सारे लोगों को ये बात मालूम नहीं होगी कि उनका मजार मुबारक कहां है, तो वो भी समाज फरमा ले उनका मजार मुबारक ईरान में बगदाद शरीफ में मौजूद है। आपके वालिद माजिद का नाम हजरत सैयदना अबू सालेह मूसा जकी दोस्त रजी अल्लाह तआला अन्हु है। आपके वालिदा माता का नाम हजरत उम्मुल खैर फातिमा सानी रजी अल्लाह तआला अन्हा है। पुराने पीर रोशन समीर हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रजी अल्लाह तआला अन्हु यकुम रमजान मुबारक 470 हिजरी को अब इस दुनिया में तशरीफ लाए। आपके वालिद माजिद हजरत अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से आपका सिलसिला नसब हजरत सैयदना इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु से मिलता है और आपकी वालिदा माता की तरफ से आपका सिलसिला नसब हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु से मिलता है। इसलिए आप खानदानी शराफत और नस्बी वजाहत के एतबार से आप हसनी सैयद भी है और हुसैनी सैयद भी है। मोहतरम हजरात बेशुमार बल्कि अक्सर सारे बुजुर्गान दीन का इस पर इत्तेफाक है कि आप मादर जात वली है यानी पैदाइशी वली है। पैदाइश के बाद ही आप ये करामत जाहिर हुई कि आप तुलू फजर से गुरूबे आफ्ताब तक यानी फजर के वक्त से लेकर मगरिब के वक्त तक आप कभी दूध नहीं पीते थे और जब मगरिब की अजान होती जब मुअज्जिन अल्लाह हू अकबर की सदा बुलंद करता था तब आप दूध पीते थे यानी आप रमजान शरीफ के पूरे महीने रोजा रखते थे। ये करामत शहर में सर मशहूर हुई कि चारों तरफ की चर्चा हुआ कि सादात के घराने में एक ऐसा बच्चा पैदा हुआ है जो अभी शेर है अभी कुछ दिनों का है अभी नन्ना मुन्ना बच्चा है वो रमजान शरीफ के पूरे महीने रोजा रखता है। इसीलिए किसी शायर ने क्या लिखा है कि रहे पाबंद एहकाम शरियत इब्तिदा ही से रहे पाबंद एहकाम शरियत इब्तिदा ही से न छूटा शेर खारी रोजा गौसे आजम का। मोहतरम हजरात हुजूर गौसे पाक रजी अल्लाह तआला अन्हु के बचपन मुबारक से हमें और आपको ये सबक हासिल करना चाहिए कि हुजूर गौसे पाक अभी नन्हे मुन्ने बच्चे हैं अभी बच्चे के बच्चे हैं अभी दूध पीते बच्चे हैं क्या रमजान के रोजे भी नहीं छोड़ रहे हैं आप रमजान शरीफ के पूरे महीने रोजे रख रहे हैं। तो मोहतरम हजरात हुजूर गौसे पाक के लिए रमजान शरीफ के पूरे महीने रोजा रखा है और हमें और आपको ये सबक दिया है कि मेरा सच्चा गुलाम वही होगा मेरा सच्चा जानने वाला वही होगा जो रमजान शरीफ का एहतराम करेगा जो रमजान शरीफ में रोजा रखेगा।
आपने देखा क्या
के दरवाजे पर एक फकीर खड़ा है। अंदर से आवाज आई, बाबा मुझे माफी दे दो, हुजूर गौस पाक अभी अपने घर पर नहीं पहुंचे थे, अभी दरवाजे से अलग थे। क्या आपने देखा कि एक साईं खड़ा है? अंदर से आवाज आ गई, बाबा मुझे माफी दे दो, बाबा मुझे माफी दे दो। हुजूर गौस पाक को ये गवारा ना हुआ, उनको ये उनके दिल को ये गवारा ना हुआ, मेरे दरवाजे पर कोई साईं आए, मेरे दरवाजे पर कोई फकीर आए और वो खाली चला जाए, ये अच्छी बात नहीं है, ये ठीक नहीं है। क्योंकि गौसे पाक के मेरे दरवाजे से कोई साईं खाली चला जाए। हुजूर गौसे पाक ने अपने सारे मुरीदों को बुलाती है, अपने सारे शागिर्दों को बुलाती है, अपने आई आई बेगानी आई आई सारे शागिर्द आए, सब लोग आए। जुमा का दिन था, जुमा के नमाज के बाद हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं, ए मेरे मुरीदो, ए मेरे शागिर्दो, मैं ये चाहता हूँ कि मैं सारा महीना कमाऊँ। हुजूर गौसे पाक क्या फरमाती है, गौर फरमाइए, आपका क्या हाल है, क्या हाल है? जो कमाए अपने पास रखती है, कोई मांगता तो छोड़ दीजिए, अपने माँ बाप को भी देना गवारा नहीं करते। माँ बाप भी मांगती है, हमारा बहाना मार देती है, माँ बाप से जान चुराती है, उन पे को दौलत देना नहीं चाहते, उनके लिए दवा दारू करना नहीं चाहते। मगर हुजूर गौसे पाक पे कुर्बान जाइए, हुजूर गौसे पाक फरमाती है, ऐ मेरे मुरीदो, ऐ मेरे शागिर्दो, सुनो, मैं ये चाहता हूँ कि मैं सारा महीना कमाऊं और एक रात खर्च करूं। ऐ मेरे मुरीदो, ऐ मेरे शागिर्दो, बताओ कौन सा दिन मुकर्रर करूं? ऐ मेरे मुरीदो, बताओ कौन सा दिन मुकर्रर करूं? सारे मुरीद, सारे शागिर्द एक जबान होकर कहते हैं, हुजूर आप ही फरमा दीजिए, आपके पास इल्मे जाहिर ही है, इल्मे बातिनी है, आप मुझसे बेहतर जानती है, आप मुझसे बेहतर बता सकती है, आप मुझसे बेहतर दिन मुंतखब कर सकती है। हुजूर आप ही फरमा दीजिए, उस दिन हम लोग आपके घर पे आ जाएंगे। हुजूर गौसे पाक फरमाती है कि एक दिन मुकर्रर किया जाए, उस दिन मेरे सारे शागिर्द मौजूद रहे, मेरे सारे मुरीद मौजूद रहे, मैं भी मौजूद रहूं और हर फकीर को मालूम हो कि आज हुजूर गौसे पाक घर पे मौजूद है। जो भी जाएगा खाली नहीं आएगा, जो भी जाएगा झोली भर भर आएगा। ऐ मेरे मुरीदो, ऐ मेरे शागिर्दो, बताओ बताओ कौन सा दिन मुकर्रर करूं? सारे लोग एक सवाल होकर कहते हैं, हुजूर आप ही फरमा दीजिए, आपके पास इल्मे जाहिर ही है, इल्मे बातिन भी है। तो हुजूर गौसे पाक फरमाती है, ऐ मेरे शागिर्दो, ऐ मेरे मुरीदो, सुनो सुनो, जब हजरत आदम अलैहि सलाम की तौबा कबूल हुई थी तो दसवीं का दिन था, ग्यारहवीं रात मैं भी इसी दिन और इसी रात को मुकर्रर करता हूं।
करता हूँ जो दसवीं का दिन होगा ग्यारहवीं की रात होगी सारे मुरीदों को मालूम होगा सारे शाशितों को मालूम होगा सारे फकीर को मालूम होगा हर साहिल को मालूम होगा अपने को मालूम होगा बेगाने को मालूम होगा कि आज अब्दुल कादिर घर में मौजूद होगा जो भी जाएगा खाली नहीं आएगा जो भी जाएगा झोली भर कर आएगा उसी दिन से आप मशहूर हो गए ग्यारहवीं वाले बाबा ग्यारहवीं वाले पीर आज हर साहिल को मालूम है आज हर फकीर को मालूम है आज हर मुरीद को मालूम है कि अब्दुल कादिर घर में मौजूद है जो भी जाएगा खाली नहीं आएगा जो भी जाएगा झोली भर कर आएगा उसी दिन से आप मशहूर हो गए ग्यारहवीं वाले पीर ग्यारहवीं वाले बाबा मोहतरम हजरात आज के दिन में हुजूर का फैज आम हो जाता है हमें और आपको चाहिए कि उनकी बारगाह में हमें अकीदत पेश करें और उनसे उनके फैज से मुराद फैजियाब हो मोहतरम हजरात हुजूर गौसे पाक मादरजात वली है पैदाशी वली है बहुत सारे लोग पूरी जिंदगी खुदा की इबादत करते रहते हैं मगर उस मकाम पे फाइज नहीं हो पाते जो हुजूर गौसे पाक जो पैदाशी वली है उनसे पूछा गया हुजूर गौसे पाक से पूछा गया हुजूर आप मुझे बताएं कि आपको अपनी वलायत कब हुआ तो हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं 10 साल की उम्र में जब मैं मक्तब में जाता था पढ़ने के लिए तो मैं देखता था कि मेरे पीछे पीछे फरिश्ते चलते हुए नजर आते थे और जब मैं मक्तब में पहुंचता तो फरिश्ते ये कहते थे जगह दो अल्लाह के वली के लिए अल्लाह के वली के बैठने के लिए जगह दो मुझे मालूम हुआ मैं अल्लाह का वली हूँ और हुजूर गौसे पाक बचपन में थे वो भी आम बच्चे की तरह नहीं थे जो बच्चे आज के बच्चे खेलते हैं इधर उधर घूमते हैं हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं कि मैं जब खेलने का इरादा करता था हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं मैं जब भी खेलने का इरादा करता था तो गैब से एक आवाज आती थी ऐ अल्लाह के बंदे ऐ अब्दुल कादिर मेरी तरफ आ जा ये हुजूर गौसे पाक का मकाम है मोहतरम हजरात अल्लाह तबाराक व तआला की दुआ है कि हम तमाम मुसलमानों को हुजूर गौसे पाक से सच्ची पक्की मोहब्बत करने की तौफीक फरमाए और उनके नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमाई मोहतरम हजरात मैं आपको आखिरी बात बताता चलूं इसलिए कि इनका इंतजार हम हुआ नहीं उनके इंतजार में हम सुनते चलिए दुरूद पाक पर अल्लाहु सल्ली अला सय्यदना व सय्यदना व सय्यदना مولانا محمد بارك وسلم وصلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم محترم حضرات علماء کرام جو سالوں سال تک وہ کچھ نہیں کر پاتے اور لوگوں کو راہ راست نہیں لا پاتے وہ اللہ والی ہوتی ہے خدا نے ان کو